एक छींक 7 दिन तक मौत से अमान देती है। रिवायतों में, अहादीस में छींक के आने का ज़िक्र है, छींक के फ़ायदों का ज़िक्र है, और छींक आने के बाद अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन इसीलिए पढ़ा जाता है कि छींक की वजह से इंसान बहुत सारी बीमारियों से महफूज रहता है। रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़रमाया कि बीमार के लिए छींक आना उसके बदन के लिए आसानी पैदा करता है, बदन से बीमारियों को दूर करता है, और छींक की वजह से इंसान की ज़िंदगी बढ़ती है। 7 दिन तक मौत उसके करीब नहीं आती। इसमें अल्लाह ने इतनी शिफा रखी है। इसीलिए अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन जब छींक आ जाए तो आप पढ़ें, या किसी की भी छींक की आवाज़ सुने, कोई भी छींके आपके करीब करीब, तो भी आप अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन पढ़ें। छींक आने के बहुत सारे फ़ायदे हैं। जज़ाम से बचाती है, आँखों की बीमारी से बचाती है, गले के अमराज से बचाती है, दिल की बीमारियों से बचाती है, मुंह की बीमारियों से बचाती है, कान की, सर की बीमारियों से बचाती है, बहुत सारी बीमारियों से अमान देती है। 3 से ज़्यादा छींकों का आना, वो एलर्जिक वाली छींकें होती हैं, वो बीमारी वाली छींकें होती हैं, वो शदीद बीमारी जिस्म में मौजूद है, ये इस बात की निशानदही करती है। अगर किसी को मुतवातिर बहुत ज़्यादा छींकें आया करें, बहुत ज़्यादा, जैसे सुबह उठते ही आपने देखा होगा लगातार कुछ लोगों को 8-8, 10-10, 15-15, 20-20 छींकें आ जाती हैं, उन लोगों को क्या करना चाहिए है? उन लोगों को एक फूल है मार्जोरम, मार्जोरम के फूल को सूंघना चाहिए, और उसके सूंघने से उनको छींकें आना बंद हो जाएंगी। इसके अलावा ये जो अनार के छिलकों के अनार के छिलकों का जो गरम गरम पानी बना लीजिए, अनार के छिलकों को डालिए, गरम पानी में उबालिए, उसके बाद उसकी भाप लीजिए, उसकी स्टीम लीजिए। उसकी स्टीम लेने से भी छींकों को आना रुक जाता है। लेकिन अगर 3 से कम या 3 अदद तक छींकें आ रही हैं तो यकीनन वो आपके जिस्म के फासिद मादों को ख़ारिज कर रही हैं, वो जिस्म की कसाफ़तों को ख़ारिज कर रही हैं, और आपके लिए बाइसे शिफा बन रही हैं, आपके लिए बाइसे तस्कीन बन रही हैं, आपको बीमारियों से महफूज रख रही हैं। तो याद रखिए, एक जगह मैंने किताबों में पढ़ा कि इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलाम ने फ़रमाया कि अगर छींक आए तो फ़ौरन पढ़िए अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन व सल्लल्लाहु अला मुहम्मदिन व अहले बैत ही। अगर आप ये किसी की छींक की आवाज़ सुने जब भी ये पढ़ें, वरना आप ख़ुद पढ़ें, तो नाक, कान और मुंह की तकलीफ़ों से महफूज रखती है, और उम्र को बढ़ाती है, बीमारियों को दूर हटा देती है आपसे। मुझको अपनी दुआओं में ज़रूर याद रखें। वस्सलाम, खुदा हाफिज़।